हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो फिलहाल अभी सुबह के बज रहे हैं 11 और मैं 10 बजे उठ गया था। मैं फिर उठ के भाई फ्रेश हो गया हूँ। और भाई कल सॉरी व्लॉग नहीं आ पाया बिकॉज भाई मेरी तबीयत थी ख़राब। मेरे को बुखार था, फिर व्लॉग भी नहीं बन पाया। फिर तो रह ही गया था काम। और अभी जस्ट मैं उठ के फिर गर्म पानी पी लिया और अभी अंदर ब्रेकफास्ट बन रहा है। तो दिखाता हूँ ब्रेकफास्ट में क्या बना है। अब मैं दिखाता हूँ ब्रेकफास्ट में क्या बन रहा है। तो गाइस अपना ब्रेकफास्ट आ चुका है, तो मैं ब्रेकफास्ट करता हूँ फिर आपसे मिलता हूँ। तो गाइस ब्रेकफास्ट तो कर लिया था। और आपको एक बात बतानी थी भाई, जो हमारा मसूरी जाने का प्लान था, मतलब प्लान तो हम जाएंगे लेकिन भाई डिले हो गया। जैसे पहले हम सैटरडे को जा रहे थे, अब आगे अगले हफ्ते देख रहे हैं बिकॉज पापा को कुछ काम पड़ गया, तभी फिर डिले हो गया है एक बार के लिए। हाँ ये है, आज अपन ये ट्राईपोड तो लेके आऊँगा ही और माइक भी लेके आऊँगा, जिससे भाई और जो इसकी माइक है ना, ये साउंड थोड़ी और इम्प्रूव होएगी। और मैं फिर अभी जैसे ब्रेकफास्ट तो कर लिया है, थोड़ी देर में अभी जाएंगे अपन लेने माइक और ट्राईपोड। तो गाइस मैंने एक नई आईडी बनाई है जो कि आपको साइड पे शो हो रही होगी। इस पे जाके आप फॉलो कर लो, जो भी अपडेट्स हैं वो आपको मिलते रहेंगे। तो गाइस फाइनली निकल चुके हैं। तो गाइस पहले मैं शॉप पे गया, फिर वहाँ से चाचू के थे साथ मार्केट ट्राईपोड और माइक लेने। हे गाइस सो अभी टाइम हो रहा है भाई 7:30 हो चुकी है। और मैं अब आया हूँ घर, और ब्लॉग भी ज़्यादा नहीं बन पाया क्योंकि जैसे मैं मार्केट गया था वो ट्राईपोड और माइक के लिए। भाई मैं कहता हूँ लूट मचा रखी है, लूट। अमेजोन पे जो ट्राईपोड मेरे को 100 रुपये का मिल रहा है ना, वही ट्राईपोड वो 200 रुपये में देखो भाई वो बेच रहे हैं। और अब मैं कहते हैं सारे भाई मार्केट में चाचू कहते हैं भाई सारी मार्केट देख रहे भाई, कहीं पे भी ट्राईपोड भाई सारे कोई महंगा बोल रहा है, किसी को है नहीं। तो अब ये डिसाइड करा है कि अभी ऑर्डर हम ही लगाना पड़ेगा, मतलब एक अपना ट्राईपोड प्लस माइक। जी आपको भाई यकीन नहीं हो रहा, तो वैसे आज जैसे चाचू अभी थोड़ी देर बाद जैसे शॉप से घर आएंगे, तब मैं आपको दिखा दूंगा भाई सारा वो ऑर्डर ये लगाएंगे, आपको सारी वीडियो में वो दिखा दूंगा। और ये कारण था कि जैसे मार्केट में भी ज़्यादा व्लॉग नहीं बना पाया। और बाकी तो अभी मम्मी और भी भाई पीछे से गए थे शॉपिंग पे, वो भी अभी शॉपिंग करके आए हैं, उनकी भी अभी रहती थी थोड़ी बहुत। मैंने कहा ना भाई मेरा हम जाएंगे, डिले हो गया बस। आपको दिखाता हूँ वो क्या क्या लेके आए हैं। तो गए थे ये थोड़े बहुत निक्कू के लिए कपड़े लाए हैं, और बाकी ये मम्मी चाची अपने लिए कपड़े लाए हैं। गाइस मैं अभी जा रहा हूँ बिस्कुट लेने, बिस्कुट खत्म हो गया और दादी को छोड़ने जा रहा हूँ भाई, एक सोनी धर्मशाला वहाँ कोई सत्संग है। तो चलो गाइस चलते हैं। तो गाइस साथ में निक्को भी जा रहा है। भाई जा भी जाए ना ये जिद कर लेता है जाने के लिए, और ये नहीं ले गए तो भाई हंगामा कर लेता है फुल। तो गाइस पहले दादी को छोड़ के फिर आप चलते हैं बिस्कुट लेने। तो गाइस दादी को तो छोड़ दिया है, अब चलते हैं बिस्कुट लेने। तो गाइस बिस्कुट तो ले लिए और अब चलते हैं घर। तो गाइस घर पहुंच चुके हैं और साथ में भाई अपनी चाय भी आ चुकी है। तो गाइस मैं दादी को तो ले आया था सोनी धर्मशाला से, और अब मैं जा रहा हूँ भाई आटा लेने, आटा भी खत्म हो चुका है। तो चलो गाइस चलते हैं। तो गाइस साथ जा रहे हैं दादा।
भैया 20 किलो आटा दे दो। क्या रेट है वैसे? 28 रुपये किलो है। 20 किलो दे दो। 20 किलो आटा दे रहा हूँ सुंदर। और वही आटा साफ होना चाहिए। तो गाइस मम्मी अभी आटा गूंद रहे हैं और चाची यार रोटी बना रहे हैं। तो गाइस आज बने हैं आलू पकौड़ी, रोटी और साथ प्याज। तो गाइस मैंने ये अब देखा, पापा लाए हैं भाई न्यू कार वॉशर। भाई ये डब्बा साइड में पड़ा था, मैंने तो अब देखा भाई। अब इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। नहीं दोबारा नहीं, उससे आगे चालू हो रही ऑन कर दिया ना। कर दी होगी तो गाइस आपने देख लिया जैसे वो मोटर का प्रेशर भाई फुल बढ़ी है और उसने भाई कितने तक वो फाड़ दिया है। भाई मोटर तो जैसे एक बार पहले टेस्ट कर रहे थे जैसे ये या कैसे निकलती है। भाई मोटर तो फुल मस्त है। बाकी जैसे अब ये जो मसूरी जाएंगे इससे पहले तो फिर इसको धोएंगे गाड़ी को, फिर तब आपको दिखाऊंगा भाई। मतलब जैसे सारी चिकट चिकट होगी फिर दिखाऊंगा आपको कैसे इसका भाई फुल साफ कर देगी गाड़ी को। भाई जैसे ये मोटर तो ले ली है, अब ना भाई इसमें एक दिक्कत लग रही है भाई, साउंड की प्रॉब्लम इसमें लग रही है। बाकी तो जैसे कल जाएंगे ना भाई पूछेंगे कि इसमें मतलब भाई क्या दिक्कत है मोटर में। तो गाइस अपना मैंगो शेक आ चुका है और इसकी भी शैतानी स्टार्ट हो चुकी है। शैतानियां है दो स्कूटर तो धो लेंगे हो 350 बज गए। जो आप जो किसी को लेके जाएंगे वो उत्थे भी ले जाएंगे ही। हां ये है भी जेड़ा स्कूटर। तो गाइस ये अपना ट्राइपॉड और माइक ऑर्डर हो चुका है, आपको दिख रहा है यहाँ पर ऑर्डर प्लेस अपना हो चुका है और माइक प्लस ट्राइपॉड। तो गाइस हमने फाइनली भाई ऑर्डर कर दिया है जो कि आएगा 12 अप्रैल को, वेडनेसडे को आएगा। और बाकी मैंने मंगाया भाई ट्राइपॉड प्लस माइक, आपको बता ही दिया है। और आज भी लोगों को हम करते हैं एंड आई होप आपको व्लॉग पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे न्यू सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।